ऐसे मिथ्स जिसने आज तक आपका बहुत काटा है। ये क्या बात करता है यार। पार्ट 1। आपने ये बात शायद सुनी हो कि छींक को रोकने से आपकी मौत भी हो सकती है, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है आइए समझते हैं। छींक में बहुत ज्यादा फोर्स होती है और उसे रोकने से वह एनर्जी आपके शरीर के अंदर ही रहती है। इससे कान का पर्दा फटने या ब्लड वेसल्स के फटने जैसी छोटी मोटी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं और ऐसे दावे किए गए हैं कि इससे लंग्स भी कोलैप्स कर सकते हैं और यहाँ तक कि ब्रेन एन्यूरिज्म्स भी हो सकता है। लेकिन इन दावों की पुष्टि अभी तक नहीं हुई है, जिसका मतलब है कि उन्हें रोकने से शायद आपकी मौत नहीं होगी। तो अब क्या? अब ये कि पार्ट 2 के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए।